रहे थे जो वर्ड गलत हो रहा था उसको भी रेड से दिखा रहा था क्या? हाँ हाँ, रेड में दिखा रहा था। और ये कह रहे थे हाँ स्क्रॉलिंग हो रहा था। हाँ, स्क्रॉलिंग का जरूरत है क्या है? आपको मारते रहिए, नीचे का आते जाएगा। अच्छा ये बताइए पेन पेंसिल का क्या यूज हुआ? पेंसिल का कुछ नहीं, पेन का आपको सिग्नेचर के लिए और कुछ नहीं। और आईडी का फोटो कॉपी भी रखा? हाँ, आईडी का फोटो कॉपी और चीज रख लेगा। आईडी का फोटो कॉपी और ओरिजिनल मेंस का ले लीजिएगा। अच्छा मेंस का एडमिट कार्ड हो सकता है देखेगा। हाँ और उसका एक आईडी और उसका एक फोटो कॉपी भी निकलवा लीजिए। ऐसे कुछ काम नहीं है, लेकिन भाई से बकचोदी कर दे यहाँ पे। अच्छा हम लोगों को परेशान होके फोटो कॉपी निकलवाना पड़ा है, कुछ काम ही नहीं पड़ा है। बस देखा है, दे दिया है। टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड का फोटो कॉपी का जरूरत? ना, उसका फोटो कॉपी की जरूरत नहीं है, बस ओरिजिनल दिखाइए, उसको जमा कर लेगा। ओरिजिनल रख लेगा ना पूरे का पूरा? हाँ, मतलब उसका फोटो कॉपी हम लोग को अपने अपने के लिए रख लेना था ना? हाँ, वो रख लेगा और आपका आईडी का फोटो कॉपी रख लेगा। और बाकी ये मतलब सैनिटाइजेशन तो वही ना किया है क्या? अरे सैनिटाइजर वही ना दिया है? हाँ, वही सब दिया है। और सोशल डिस्टेंसिंग है तो स्टूडेंट के बीच में कि लगातार है? हाँ, लौड़े का डिस्टेंसिंग था, बस एक दूसरे में टच नहीं होना चाहिए। मतलब रेलवे जैसा नहीं था ना? जैसे रेलवे में एक गैप रहा था तो वैसा नहीं था ना? हाँ, ये नहीं कि खड़ा करके टच कर लीजिए। नहीं वो नहीं कह रहे हैं भाई, मेरा कहना है दो स्टूडेंट के बीच में वो गैप खाली नहीं ना था वो कुर्सी? ना, वैसा नहीं था। वैसा नहीं था। ठीक है। और ये कह रहे थे ऊपर में स्ट्रोक दिखाते जा रहा था ना? अरे महाराज, ऊपर हम देख रहे हैं कि लास्ट में सब